हेलो दोस्तों, आपका बेस्ट लैपटॉप सॉल्यूशन से फिर से एक बार स्वागत है। और आपके लिए लेकर आए 100% इंपोर्ट लैपटॉप लेके आए हूँ। आप देख सकते हैं एकदम ब्रांड न्यू कंडीशन लैपटॉप है। अनयूज लैपटॉप बोलते हैं इसे, वो लैपटॉप मिलने वाला है। कोर i5 8 जनरेशन 8 GB रैम है, 256 GB SSD के साथ मात्र 19,000 रुपए में लैपटॉप मिलने वाला है। और इसके साथ में मिलने वाला है एक प्रीमियम बेस्ट लैपटॉप सॉल्यूशंस का बैग मिलने वाला है, और एक 100% ओरिजिनल चार्जर मिलने वाला, और एक हमारी तरफ से माउस मिलने वाला है। मात्र 19,000 रुपए में कोर i5 8 जनरेशन 8 GB 256 GB के साथ। जिस किसी भाई को चाहिए प्लीज मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर है 9990454145।